Your beliefs will control your life. He's a good God. He's a powerful God. Breaking your negative pattern of thinking. Only think about good things, good feelings will come. In Christ, neither Greek nor Jew matters anything. All these things will be added into your life. திருப்போம் யோவான் 15 அதிகாரம் யோனா கா கிதாப் 15 வச்சன் யோவான் 15 யோ யோனா 15 வச்சன் ஜான் சாப்டர் 15 சாப்டர் 15 ஜான் சாப்டர் 15 யோனா 15 அத்தியாயம் வெர்ஸ் 9 9 வச்சன் அண்ட் 12 ஆர் 12 நம்பர் கா வச்சன் பிதா என்னில் அன்பா இருக்கிறது போல நானும் உங்களில் அன்பா இருக்கிறேன் என்னுடைய அன்பிலே நிலைத்திருங்கள் जैसे पिता ने मुझसे प्रेम रखा वैसे ही मैंने भी तुमसे प्रेम रखा मैंने प्रेम मेरे प्रेम में बने रहो 12th वचन 12वां नंबर का वचन verse 12 12वां नंबर का वचन நான் உங்களில் அன்பா இருக்கிறது போல நீங்களும் ஒருவரில் ஒருவர் அன்பா இருக்க வேண்டும் என்பதே என்னுடைய கற்பனையா இருக்கிறது मेरी आज्ञा यह है कि जैसे मैंने तुमसे प्रेम रखा वैसे तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो திரும்ப அதை வாசிப்போம் ஹம் துபாரா படேங்க நான் உங்களில் அன்பா இருக்கிறது போல நீங்கள் ஒருவரில் ஒருவர் அன்பா இருப்பதே என்னுடைய கற்பனையா இருக்கிறது மேரி ஆக்யா யே ஹே கி ஜேசே மேனே தும்சே பிரேம் ரக்கா வேசே ஹி தும் பி ஏக் தூஸ்ரே சே பிரேம் ரக்கோ ஆண்டவர் தம்மே உங்களோடு கூட பேசுவாராக பரமேஸ்வர் குத் ஆப்சே பாதே கரே சண்டேஸ்ல நம்ம வந்து பியூரிட்டி பத்தி பாத்துட்டு இருக்கோம் हम संडे रविवार के दिन जो है शुद्धता के ऊपर हम बात कर रहे हैं குறிப்பா அந்த செக்சுவல் டெம்டேஷன்ஸ் எல்லாம் ஓவர் கம் பண்றது பத்தி பேசிட்டு இருக்கோம் खास करके यौन जो टेम्पटेशन है या प्रबलन जो है वो चीज के बारे में बात कर रहे हैं இது வந்து பாம்பேல ரொம்ப முக்கியம் ये मुंबई में बहुत खास खास बातें हैं நடா இங்க சண்டே வந்தாலே இவர் ஏதோ செக்சுவல் டெம்டேஷன் அப்படின்னு ஸ்டார்ட் பண்றாருன்னு நினைக்காது அரே ऐसा मत सोचना कि रविवार आ गया तो यौन के बारे में पास्टर बात करने लगते हैं समझ सोचो யாருமே அதை பத்தி பேசுறது இல்ல देखो ऐसा होता है कि कोई भी इसके बारे में बातें नहीं करता है செக்சுவல் டெம்டேஷன் எப்படி பட்டதுன்னு சொன்னா ये செக்சுவல் டெம்டேஷன் जो होता है वो कैसा होता है செய்யற வரைக்கும் ரொம்ப இன்ட்ரஸ்டிங்கா இருக்கிற மாதிரி இருக்கும் जब तक आप करते हो तो आपको बहुत अच्छा लगता है செஞ்சிட்ட பிறகு உங்களையே உங்களுக்கு பிடிக்காது அவ்வளோ গিলட்டியா இருக்கும் உங்களுக்கு आप करने के बाद में आपको अपने आप को देखना ही पसंद नहीं करोगे அந்த மாதிரி ஒரு டெம்டேஷன் தான் இந்த செக்சுவல் டெம்டேஷன் यही जो है सेक्सुअल टेम्पटेशन है செஞ்சிட்ட பிறகு அந்த গিলட் வந்து அவ்வளவு ஈஸியா போகவே போகாது जब करने के बाद में तो दोषी होता है वो जाता ही नहीं देखो சோ அது வந்து ரொம்ப எப்ப பார்த்தாலும் உங்களை குற்றப்படுத்திட்டே இருக்கும் பாத்துங்க तो वो जो चीज है आपको हमेशा दोषी ठहराता रहता है நான் சொல்றது புரியுதா आपको समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं இதுல போய் மாட்டிக்கிறவங்க நிறைய பேரால ஈஸியா வெளிய வர முடியல जो लोग इसमें फंस जाते हैं वो लोग जो है बाहर इतना आसानी से नहीं आ पाते हैं அதுமட்டல இதுல வந்து ரொம்ப डेंजरस ஆன டிசீஸ் எல்லாமே வரதுக்கு பாசிபிலிட்டிஸ் उतना ही नहीं इससे जो है बहुत से खतरनाक बीमारी भी आने की संभावना है சோ இதுல வந்து ரொம்ப ஜாக்கிரதையா இருக்க வேண்டிய ரொம்ப அவசியம் பாத்து तो इसीलिए इसमें बड़ा ही जो सावधानी परखना बहुत जरूरी है சோ இதெல்லாம் நாம வந்து ஜெயிக்க கத்துக்கணும் तो ये सब चीजों से हमें जय पाना सीखना है இப்போ நான் இத பத்தி பேசலன்றதனால யாருக்கும் டெம்ப்டேஷன் இல்லன்ற அர்த்தம் கிடையாது अभी देखो ऐसा है कि मैं इसके बारे में बात ही नहीं करूंगा तो आपको टेम्ப்டேஷன் नहीं होगा ऐसा नहीं है உங்களுக்கு தெரியுமா முதல் வாரம் நான் இத பேசின பிறகு देखो मैं बताना चाहूंगा जब पहले हफ्ता जब मैंने इसको बोलना शुरू किया तब பேசின பிறகு சின்ன பசங்கள இருந்து பெரியவங்க வரைக்கும் என்கிட்ட அன்னைக்கு சொன்னாங்க இந்த மெசேஜ் எனக்கு ரொம்ப யூஸ்புல்லா இருந்துச்சு मैं जब बात किया बात करने के बाद में छोटा सा छोटा जो बच्चा है और बड़ा सा बड़ा जो लोग हैं वो लोग भी आके मुझे बोल रहे थे कि ये जो वचन है या जो प्रचार है वो मेरे लिए बहुत लाभदायक था मेरे लिए था ये 60 வயசு மேல இருக்கறவங்க கூட சொன்னாங்க எனக்கு ரொம்ப பிரயோஜனமா இருந்துச்சு 7 साल के 7 साल से बड़े जो लोग थे उन्होंने भी आके बोला कि ये जो संदेश था मेरे लिए बहुत लाभदायक था அதனால இது ரொம்ப கவனமா கேளுங்க इसीलिए बड़े ध्यान से इसे सुनो முதல்ல நான் சொன்னேன் இந்த மாதிரி டெம்ப்டேஷன்ல ஓவர் கம் பண்ணோம்னா
इस चीजों को टेम्पटेशन को अगर जो है आपको लांद कर जाना है ओवरकम करना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल உங்களுக்கு தெரியணும் நீங்க வந்து ரொம்ப பவர்ஃபுல் सबसे पहली बात आपको ये समझना है कि आप जो है बड़े सामर्थ्यवान हो यार उंगले सही है वेक्क முடியாது कोई भी आपसे नहीं करवा सकता செஞ்சீங்கனா நீங்க தான் चूज பண்ணீங்க அதனால செஞ்சீங்க आपने किया तो इसका मतलब ये है कि आपने उसे चुना इसीलिए आपने किया நீ யாரையும் ब्लेम பண்ணக்கூடாது आप किसी को दोषी मत लगाना இந்த பையனியோ வேற யாரையும் ब्लेम பண்ணக்கூடாது ये लड़का हो या किसी और को आप दोषी मत लगाओ உங்க ஹஸ்பண்ட ब्लेम பண்ணக்கூடாது आप अपने पति को दोष मत ठहराओ ஹஸ்பண்ட் என்ன சரியா பாத்துக்கல அதனால தான் और ऐसा मत कहो कि मेरे पति ने मेरा ध्यान नहीं रखा इस वजह से मैं ऐसा कर चुका ऐसा मत बोलो आप उनको ऐसा दोष मत ठहराओ उसी तरह आप अपनी पत्नी को भी दोषी मत ठहराओ आप ऐसा मत बोलो कि मेरी पत्नी मेरा ख्याल नहीं रखी पास हमेशा मेरे से झगड़ा करते रहती है इसीलिए मैं ऐसा कर दिया ब्लेम पड़ इसी तरह जो है सभी को दोषी लगाना आपको बंद करना है आप सामर्थ्यशाली हो उंगले यार में ये दुमे इन्ना पन में सही वेक्यू मुड़िया है आपको कोई भी कुछ भी नहीं करवा सकते ना ये कहने में सुनना है मैं पहले से आपको बता चुका हूँ नमक पट्टम ना इन्ना यार नमलो को पढ़ वेक्की ले नमक को पढ़ रहा देखो अभी हम गुस्सा करते हैं इसका मतलब ये है कि हमें किसी ने गुस्सा करवाए नहीं लेकिन हम खुद गुस्सा करते हैं नम्बर सेल्फ कंट्रोल इळंदिट्टु को पढ़ रहा हम जो सेल्फ कंट्रोल अपने आप में जो है कंट्रोल नहीं करते इस वजह से हम ऐसा करते हैं पावरफुल पीपल वंदा अवंगा कंट्रोला इरुपांगा अभी सामर्थ्यवान जो लोग होते हैं अपने आप को नियंत्रण में रखते हैं सो वन ऑफ द फ्रूट ऑफ द स्पिरिट वंदा सेल्फ कंट्रोल तो आत्मा का जो फल होता है वो सेल्फ कंट्रोल अपने आप को नियंत्रण करना ஆண்டோட கிருபை வந்து सेल्फ कंट्रोल ले வெச்சி நம்ம எம்பவர் பண்ணதாம் परमेश्वर का कृपा रख के उस जगह में आत्मा जो नियंत्रण है उसको वहां पे लागू करना है எல்லா சிச்சுவேஷன நீங்க கண்ட்ரோலா இருக்கீங்க நீங்க என்ன செய்யணும் நினைக்கிறீங்களோ அத தான் செய்வீங்க हर एक परिस्थिति में जो है आपको क्या चाहिए आपको कंट्रोल करना चाहिए आपको ऐसा बनना है அடுத்து ஒரு முக்கியமான சத்தியம் और दूसरा ये सच है ये है நீங்க வந்து ரொம்ப வேல்யூபிள்ன்றத நம்பணும் आपको ये विश्वास करना है कि आप मूल्यवान हो எல்லாரும் சொல்ல நான் ரொம்ப வேல்யூபிள் सभी लोग बोलो कि मैं मूल्यवान हूं நான் வந்து விலையேறப்பட்டவன் मैं मूल्यवान हूं நான் ரொம்ப வேல்யூபிள் मैं मूल्यवान हूं நீங்க வீட்டுக்கு போய்மே சொல்லிட்டே போங்களே आप जब घर जाते हो तो आप ये बोलते रहो இது மட்டும் ஜனங்களுக்கு தெரிஞ்சிச்சுனா தேசத்துல நிறைய क्राइम குறஞ்சி போய்டும் பாத்தீங்க ये सिर्फ लोग अगर कर दिए या मान गए तो देखो दुनिया में जो है बहुत सारा जो क्राइम है या मर्डर होता है गलत चीजें होती है वो सब खत्म होते जाएगा ஒருத்த வந்து அவன் எவ்வளவு வேல்யூனு அவனுக்கு தெரியலனா अभी जो है एक जन जो है हम कितना मैं कितना मूल्यवान हूं ऐसा नहीं पता चला तो எல்லாம் நல்லா கவனமா கேளுங்க யாரும் உங்க மைண்ட டிஸ்ட்ராக்ட் ஆக கூடாது देखो अच्छे से ध्यान दो और अपने मन को यहां वहां मत भटकाओ एक जन जो है मैं कितना मूल्यवान हूँ करके नहीं समझ सका तो वैल्यू पन्न मुड़िया तो ऐसा होता है कि वो दूसरे को भी मूल्यवान नहीं समझता है वैल्यू पन्ना इन वैल्यू पन्न मुड़िया अगर एक खुद मूल्यवान समझता है अपने आप को तो तभी दूसरे को भी मूल्यवान समझेगा कोले पन्रवें रेप पन्रवें त्रिड्रवें ये खून करने वाला या रेप करने वाला या चोरी करने वाला ये सब क्यों ऐसा है फर्स्ट ऑफ ऑल इवनुक्कु तेरियल इवन एव्वलवु वैल्यूएबल सोल्टे क्योंकि इसको खुद को नहीं पता है कि वो कितना अच्छा या मूल्यवान है इवन इवन वैल्यू पन्ना ना அடுத்தது இன்னொருத்தன வேல்யூ பண்ணுவான் क्योंकि जब वो अपने आप को मूल्यवान समझेगा तब ही वो दूसरे को भी मूल्यवान समझेगा இவன் ஏன் இந்த தப்பலாம் பண்றானா முதல்ல இவன் எவ்வளவு வேல்யூபிள்னு தெரியல क्यों ये सब वो गलती करता है क्योंकि वो अपने आप को जो है मूल्यवान नहीं समझता பைபிள்ல என்ன தெரியுமா சொல்லப்பட்டிருக்கு பவித்திர சாஸ்திரம் பார்த்தா आपको क्या लिखा है பழைய உடன்படிக்கையில पुराना जो करार है ஆண்டவர் சொல்லியிருந்தார் परमेश्वर ने ये कहा ஒரு வார்த்தை சொல்லியிருந்தாரு एक वाक्य उन्होंने बोले ரொம்ப முக்கியமான கமாண்ட்மென்ட் என்னன்னா बहुत एक अच्छा आज्ञा जो था वो क्या है அதுல ஒரு கமாண்ட்மென்ட் வந்து இது और उसमें से एक आज्ञा ये है உன்னை நேசிக்கிறது போல பிறனை நேசிக்கணும் तुम जैसे अपने आप से प्रेम करते हो वैसा ही दूसरों से भी प्रेम करो लव योर नेबर्स एज योरसेल्फ दूसरों से प्रेम करो जैसा आप अपने आप से प्रेम करते हो இது வந்து ஓல்ட் கவனன்ட் ये पुराना करार है அதுல வந்து என்னன்னா லவ் யுவர் நெய்பர் ஹஸ் யுவர்செல்ஃப் तो उसमें ऐसा वाचा किया गया है कि लोग दूसरा जो पड़ोसी है आप उससे प्रेम करो जैसे आप अपने आप से प्रेम करते हो அப்ப ஃபர்ஸ்ட் இவன் இவன லவ் பண்ணணும் பாத்து इसका मतलब ये है कि वो जो है पहला चीज वो अपने आप से प्रेम करना है இவன் ஏன் லவ் பண்ணாத இன்னொருத்தனை எப்படி லவ் பண்ணுவான்
वो खुद अपने आप से प्रेम नहीं करता तो वो दूसरे से कैसे प्रेम करेगा. இன்னும் ஜனங்க இந்த ஸ்டாண்டர்டுக்கு வரல. अभी तक लोग वो स्तर पर ही नहीं आए. ஆனா நியூ கவனன்ட்ல ஆண்டவர் ஸ்டாண்டர்ட் இன்னும் உயர்த்திட்டாரு. लेकिन नया वाचा में परमेश्वर ने जो है और एक स्तर को बढ़ा दिए. நியூ கவனன்ட்ல ஆண்டவர் என்ன சொன்னார்னா, और नया करार में नया वाचा में उन्होंने क्या बोले, நீ உன்னை நேசிக்கிறது போல மற்றவனை நேசி. நியூ கவனன்ட்ல ஆண்டவர் சொன்னார், उन्होंने ऐसा नहीं बोले जैसे अपने आप से प्रेम करते हो तुम दूसरों से भी प्रेम रखो, ऐसा नहीं बोले. ஆண்டவர் என்ன சொல்லியிருக்காரு, परमेश्वर ने क्या बोले, நான் உன்னை நேசிக்கிறது போல நீ மற்றவங்களை நேசிக்கணும். जैसा मैंने तुमसे प्रेम किया है वैसा तुम दूसरों से भी प्रेम करना, ऐसा परमेश्वर कहते हैं. அப்படினா என்ன தெரியுமா, इसका मतलब पता है क्या है, முதல்ல இங்க இருக்கிற ஒவ்வொருத்தரும் மற்றவங்களை நேசிக்கிறதுக்கு முன்னாடி நம்மளை எவ்வளவு கடவுள் நேசிக்கிறாருன்னு தெரிஞ்சுக்கணும். यहां पे जितने भी लोग जो है दूसरों से प्रेम करने से पहले परमेश्वर ने इनसे कितना प्रेम रखा है आपको ये जानना बहुत जरूरी है. யாரெல்லாம் தன்னை கடவுள் அதிகமா நேசிக்கிறாருன்னு நம்புறாங்களோ அவங்க மட்டும்தான் மற்றவங்களை நேசிக்க முடியும். जो कोई भी ये विश्वास करता है कि परमेश्वर उनसे प्रेम करता है वही इंसान जो है दूसरों से भी प्रेम करना शुरू करेंगे. देखो ऐसा है कि मैं हर एक जगह जा रहा हूँ तो एक ही संदेश में बोल रहा हूँ. पास्टर पातालन सेरी एंड द चर्च बिलीवर पातालन सेरी, कोई भी पासवान को देखने दो या कोई भी विश्वासी को देखने दो, அவங்க கையில நான் சொல்ல வர செய்தி வந்து உன்னை எவ்வளவு கடவுள் நேசிக்கிறான்னு தெரிஞ்சுக்கும். பரமேஸ்வர் तुझसे कितना प्रेम करता है तुझे ये समझना है. இதுதான் எல்லா இடத்துலயும் போய் சொல்லிட்டு இருக்கேன். यही चीज जो है मैं हर एक जगह बोल रहा हूँ. இது புரிஞ்சிச்சு, என்ன கடவுள் எவ்வளவு நேசிக்கிறாருன்னு புரிஞ்சிச்சுன்னு சொன்னா நிறைய ப்ராப்ளம் சால்வ் ஆயிடும். अगर आपको इतना ही पता चल जाएगा कि परमेश्वर उसे कितना प्रेम करता है बस सारी समस्या खत्म हो जाती है. நம்மளால மத்தவங்களை ஏன் நேசிக்க முடியல தெரியுமா, पता है क्यों हम दूसरे से प्रेम नहीं कर पा रहे हैं, நம்மள ஆண்டவர் எவ்வளவு நேசிக்கிறாருன்னு நமக்கு தெரியல. क्योंकि हमको इतना पता ही नहीं है कि परमेश्वर ने उनसे कितना प्रेम किया है. सभी लोग बोलो, कितना परमेश्वर ने मुझसे प्रेम किया है वो मुझे पता ही नहीं अभी तक. कितना वो मुझसे प्रेम करते हैं मुझे पता ही नहीं है. உங்களை எவ்வளவு நேசிக்கிறான்னு தெரிஞ்சு நான் மத்தவங்களை நேசிக்கிறது நான் சொல்ல வேண்டிய அவசியம் அதுவே தானா வரும். आपको पता चल जाएगा कि परमेश्वर कितना प्रेम करते हैं तो मुझे बोलने की जरूरत ही नहीं, ऐसा ही आप दूसरों से प्रेम करने लगोगे. மின்னல நான் எல்லார்க்கிட்டயும் சொல்வேன், पहले सब जो है मैं लोगों से ये बोलता था, अनबा रखना मैं सबको ये बोलता था कि आपको प्रेम से रहना है, प्रेम से रहना है. मैं ये सब अभी नहीं बोलता हूँ. मैं अभी सबसे क्या बोलता हूँ, परमेश्वर आपसे प्रेम रखा है, आपसे प्रेम करता है. ये सब लोग कोई कुछ जो लोग जान गए तो मेला अनबा ताना वो दूसरे से प्रेम करना या प्रेम रखना ऐसा ही आ जाएगा. अभी तक हमको यही नहीं पता है कि परमेश्वर ने हमसे कितना प्रेम किया है, कितना कर रहे हैं. हमको यही नहीं पता है कि कितना वो प्रेम कर रहे हैं हमसे. जिस दिन पता चलेगा वहां पर ही उस दिन ही बदलाव आना शुरू हो जाएगा. यहाँ पे परमेश्वर ये बोल रहे हैं, Love your neighbor as I loved you. ऐसा बोल रहे पड़ोसी से वैसा प्रेम करो जैसा मैंने तुमसे प्रेम किया है. जॉन चैप्टर 15 ले आप यूहन्ना की किताब 15वां अध्याय में वर्स 9 ले पातीना, नौवां वचन में ये कहा गया है, यीशु मसीह ये कहते हैं, पिता मुझसे कितना प्रेम करते है प्रेम करने की वजह से उतना में प्रेम जो है तुमसे भी मैं करता हूँ. सो यीशु पिता और ने सीख, अभी यीशु को पता है कि उनका पिता उनसे कितना प्रेम रखते है, इसीलिए जो है वो दूसरे से प्रेम कर सके. अभी हमको पता चलना है कि वो हमसे कितना प्रेम करते हैं. आपको ये पता चलना है कि आप कितना मूल्यवान हो करके. बहुत सारे लोगों को उनको पता ही नहीं कि वो कितना मूल्य है, उनका मूल्यवान कितना है. कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे माता पिता हमें मूल्यवान करके समझते नहीं, हमारे दोस्त हमें मूल्यवान नहीं समझते, ரிலேட்டிவ்ஸ் நம்மள வேல்யூ பண்றது இல்ல, हमारे रिलेटिव रिश्तेदार जो है हमें मूल्यवान नहीं समझते हैं, நம்ம கூட வேலை செய்றவங்க நம்மள வேல்யூ பண்றது இல்ல, हमारे साथ जो काम करते वो हमें इतना काबिल नहीं समझते हैं. அதனால நம்மளுக்குள்ள இந்த வேல்யூ டிஃபிசிட் இருக்கு, நம்மளுக்குள்ள நம்ம வேல்யூ என்னன்னு தெரியாம ஸ்ட்ரகிள் பண்ணி இருக்கோம். तो ऐसा होता है कि हमारे अंदर ही जो है हम कितना मूल्यवान है करके हमको ही नहीं पता है. இவங்க எவ்வளவு வேல்யூபிள் தெரியாதனால வேற ஏதோ பண்ணிட்டு இருக்காங்க பாத்தீங்க, நான் வேல்யூபிள்னு காட்றதே தேவையில்லாதலாம் பண்ணிட்டு இருக்காங்க. तो ऐसा होता है इनको पता ही नहीं कि वो कितना मूल्यवान है, इस वजह से वो कुछ ना कुछ वो उल्टा पुल्टा काम करते ही रहते क्योंकि उनको पता ही नहीं कि मैं कौन हूँ करके. एवलो वैल्यूएबल नहीं तेरी ला, उनको पता ही नहीं कि मैं कितना कीमती हूँ या वैल्यूएबल मूल्यवान हूँ. इबो ओरे
ஒரு பிரதர் இருக்காருன்னு வச்சுங்க அப் தேக்கோ எக் பாயி ஹே திடீர்னு ஒரு அழகான பொண்ணு வருது அப் தேக்கோ எக் பஹுத் கூப்சூரத் லட்கி ஆதி ஹே திடீர்னு வந்து சொல்லுது ஔர் வோ அச்சானக் ஆகே போல்தி ஹே யார் இல்ல இங்க யாரும் கிடையாது யா பே கோயி நஹி ஹே தேக்கோ சரி நம்ம ஏதாவது தப்பு பண்ணலாம் சலோ டீக் ஹே ஹம் குச் கலத் கர்தே ஹே இது யாருக்கும் தெரியாது யே கிசி கோ நஹி பதா சலேகா யாருக்கும் சொல்ல மாட்டேன் ஔர் கிசி கோ நஹி போலுங்கி அப்படின் சொன்ன உடனே அப் ஐசா போல்தி ஹே தேக்கோ சோ தி பிரதர் போய் தப்பு பண்ணிறாருன்னு வெச்சி தோ யாம் பாயே ஜாதே ஔர் கலத் கர்தேதே தேக்கோ அபனா அவருக்கு தெரியல பாருங்க அவர் எவ்வளவு வேல்யூபிள்னு தெரியல தோ இஸ்கா மத்லப் யே ஹே கி வோ கித்னா மூல்யவான் ஹே உன்கா கித்னா கீம்தி ஹே கர்கே வோ பாயே கோ நஹி பதா ஹே அது மட்டும் இல்ல அவரோட ஃப்ரீடம் வந்து எவ்வளவு வேல்யூபிள்னு தெரியல ஔர் உன்கோ யே பீ நஹி பதா ஹே கி வோ உன்கா ஸ்வதந்திர जो है वो कितना मूल्यवान है करके उनको ये नहीं पता है ऐसे ही अपने आप को साधारण तौर पे दे देते हैं आपको ओ एक अच्छी खूबसूरत लड़की आई है कोई भी नहीं है और वो भी ये भी बोल रही है कि मैं किसी को नहीं बोलूंगी तो ये जो है अपने आप को वो दे देते हैं उसके पास तो और एक जो है एक संभावना में बताना चाहूंगा ऐसी एक अच्छी सी खूबसूरत लड़की आती है बड़ी खूबसूरत लड़की आती है उसी तरह कोई भी नहीं है और वो महिला बोलती है कि मैं किसी को नहीं बोलूंगी और ऐसी बोलती है कि अगर तू मेरे साथ गलत करेगा तो मैं तुझे 1,00,000 रुपया दूंगी तो इसमें एक जन जाता है गिर जाता है मैं बताना चाहता हूँ कि ये जानता ही नहीं कि वो कितना कीमती मूल्यवान है करके इसका जो वैल्यू मूल्य है वो कितना कीमती है देखो इवनोड वैल्यू अलगान पे 1,00,000 रुपया அது இன்கா ஜோ மூல்ய ஹே வோ லட்கி ஆதி ஹே யே 1,00,000 ருபாய் ஹே ஐசா நஹி இத்னா நஹி ஒரு அழகான பொண்ணு एक खूबसूरत लड़की और 1,00,000 रुपया तारा सुना एक लड़की आती है और बोलती है मैं 1,00,000 रुपया दूंगी वैल्यू ये सब मूल्य नहीं है वैल्यू प्राइसलेस है इसका जो मूल्य है वो बहुत जो है का कीमती है प्राइसलेस वो अमूल्य है கவனிக்கிறீங்களா கே ஆப் சுன் ரஹே ஹோ ஆக்சுவலா இதுல நிறைய விஷயம் இருக்குது ஆனா நிறைய பேருக்கு இது சொன்னா புரியுமான்னு தெரியல அதனால நான் सिंपल लेवल सोलिड वगैरह देखो यहाँ पे बहुत सारे इसमें विषय है मैं को ऐसा लगता है कि समझ नहीं पाओगे इसलिए मैं बहुत साधारण तौर से आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ வேல்யூ தெரியாத ஆட்களை இப்படி போய் சீப்பா அவங்களை கொடுத்துருவாங்க ஜோ அமூல்ய ஜோ மூல்ய சமஜ் நீ பாத்தே ஹே இஸ் வஜஹ ஸே ஐசி சாதாரண தௌர் பே வோ அப்னே ஆப் கோ தே தேதே ஹே ஹா எவ்ளோ பிரெஷியஸ் னு தெரிஞ்சவங்க லேக்கின் ஜோ சமஜ்தா ஹே கி மே கித்னா ஜோ முக்கிய ஹூ மூல்யவான் ஹூ சமஜ் ஜாதா ஹே வோ தங்கள வந்து ப்ரொடெக்ட் பண்ணிக்குவாங்க தோ அப்னே ஆப் கோ வோ சுரக்ஷா மே லாதே ஹே அந்த இடத்துல செல்ஃப் கண்ட்ரோல் எக்சர்சைஸ் பண்ணுவாங்க தோ வஹா பே ஸ்வநிதி ஜோ ஹே நியந்த்ரண் ஜோ ஹே வஹா பே ஆனே லக்தா ஹே நா அவ்ளோ சீப்பா விழ மாட்டேன் மே ஐசி சாதாரண தௌர் பே நஹி கிருங்கா நான் சொல்றேன் யாரோ चीपा पे उड़ंदरादिंगे मैं ये बताना चाहता हूं ऐसी साधारण तौर पे है तुच्छ रीति से मत गिर जाना गिर गिरा वाले पप्लेंगले क्लास बोल रहा है मैं यहां पे जितने भी नवयुग बच्चे हैं मैं उनके लिए बोलना चाहता हूं சும்மா அவ்ளோ ஈஸியா இந்த பையனுக்காத விழுந்துராதீங்க ऐसी साधारण तौर पे जो है तुच्छ रीति से कोई भी लड़कों के पास मत गिरना दिलीन சும்மா கொஞ்சம் ஸ்டைலா இருந்தா दिलीन और चॉकलेट கொடுத்தா ஐ லவ் யூன்னு சொன்னான உடனே விழுந்துராதீங்க कोई भी आके बोलता है हां बड़ा बहुत आपको दिखता है कि बड़ा स्टाइल है कुछ चॉकलेट दिया है कुछ कुछ गिफ्ट दिया तो ऐसी साधारण तौर पे तुच्छ रीति से उसके पास मत गिरना यदि याद अगर आप किसी को पसंद करते हो तो शादी तक जाए शादी में समाप्त हो ऐसा देखना अगर आप किसी को पसंद करते हो सबसे पहले अपने माता पिता को बताना आप ही बात करते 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 आप ही नजदीक बना बन जाओगे तो देखो समाधान फिर ऐसा होगा की लड़की के घर में पसंद नहीं है लड़की घर में पसंद है तो ये जो शादी तक जाएगा तो भी लेकिन वहाँ पे जो है बहुत समस्या में आ जाएंगे आप so, चर्च तो यहाँ पे जितने भी लोग हमारी कलीसिया में सभी को मैं ये बताना चाहूंगा अगर आप किसी को पसंद करते हो तो आपके परिवार को जमेगा कि नहीं जमेगा आप ये पहले देख लेना आप वो परिवार में जाके आप जी सकते हो कि अपना जीवन जो है बिता सकते हो कि आप पहले देख लो सब
सभी कुछ पहले से देख कर रखो अगर आप किसी को पसंद करते हो घर में कोई बड़े बुजुर्ग होंगे उनसे पहले बता देना फिर आपको ऐसा लगता है कि हमारा शादी जो है तय हो गया है उसके बाद आप जो है थोड़ा बहुत बात कर सकते हो फिर उसके बाद में यही बात करेंगे यही झगड़ा करेंगे और यही अलग हो जाएंगे इसी में जो है बहुत कुछ हो जाता है हाँ तो इसीलिए मैं बताना चाहता हूँ कि बड़े सावधानी तौर पे रहो रिग्रेट पड़वेंगे फिर आप ही कल जो है बस अपने आप को जो है पछतावा होगा लाइफ ला रिग्रेट इलाद मारी पातेंगे आप अपने जीवन में पछतावा ना हो आपके जीवन में ऐसा आप देख लो सिले रिग्रेट लाम परवाल है पातेंगे कोई कोई जो पछतावा है ठीक है देख लेंगे पैसा सब गया चलेगा लेकिन एक दिन आप कमा भी लोगे वो सब आप कितना भी पैसा जो है गवा दोगे लेकिन एक दिन ऐसा आएगा वापस आप कमा सकते हो लेकिन कोई कोई चीज ऐसी होती है अगर आप खराब कर दोगे चले जाएगा तो आप बहुत पछताओगे तो अगर आप अपने आप को मूल्यवान समझते हो तो अपने आप को जो है आप सुरक्षा करोगे बहुत सारे जवान जो बच्चे होते हैं अपने आप को मूल्यवान समझते नहीं है इस वजह से ये सब चीजों में गिर जाते हैं प्रोटेक्ट नहीं करते हैं प्रोटेक्ट पड़े अपने आप को सुरक्षा में नहीं डालते हैं वो நம்ம வீட்டுல ஏதாவது ரொம்ப காஸ்ட்லியான பொருள் இருந்தா எப்படி வைப்போம் तो अभी देखो हमारे घर में कोई कीमती चीज होगा तो आप क्या करोगे கண்டட்ல போட்டு வைப்போமா आप ऐसे ऐसा जो फालतू जगह में डाल दोगे क्या இல்ல அது பத்திரமா வைப்போம் नहीं आप उसे संभाल के रखोगे இதெல்லாம் ரொம்ப வேல்யூபிள் அத நாம என்ன பண்ணுவோம் பாதுகாப்போம் ப்ரொடெக்ட் பண்ணுவோம் பாத்து जो कुछ कीमती चीज है आप उसे सुरक्षा करोगे आप उसे देखोगे संभाल कर रखोगे எல்லாரும் கவனிக்கிறீங்களா क्या आप सब ध्यान से सुन रहे हो இதெல்லாம் ரொம்ப வேல்யூபிள் அத என்ன பண்ணுவோம் பாதுகாப்போம் பாத்து जो कुछ चीज कीमती होता है आप जो है सुरक्षा या संभाल के रखते हो तो अगर आप अपने आप को मूल्यवान समझते हो तो आप उसको अपने आप को जो है सुरक्षा में रखोगे अगर अपने आप को सुरक्षा या संभालते नहीं हो तो इसका मतलब ये है कि अपने आप को आप मूल्यवान समझते नहीं हो எல்லா பிரஷியஸ் பொருளையும் வேல்யூபிளான பொருளையும் ப்ரொடெக்ட் பண்ணும் சப் சீஸ் ஜோ கீம்தி சீஸ் ஹோத்தி உசே சம்பால் கே ரக்னா ஹே உசே சுரக்ஷா மே ரக்னா ஹே ஐபோன் வாங்குறது பெரிய விஷயம் இல்ல ஐபோன் खरीदना बड़ी बात नहीं है ஐபோன பாதுகாக்கணும் பாத்து ஐபோன் கோ சம்பாலனா பி பஹத் ஜரூரி ஹே அவ்ளோ காசு போட்டு அடுத்த நாள் உடைச்சிட்டீங்கனா வேஸ்ட் இத்னா பைசா டால் கே தூஸ்ரே தின் ஆப் தோட் தோகே தோ வியர்த் ஹே ஒரு பையன் நேத்து தான் சொன்னா ஏக் லட்கா கலி இஸ்னே முஜே போலா புல்சா ஒரு ஐபோன் வாங்கனா நயா உன்னே ஐபோன் खरीदा देखो ரெண்டு நாள் கூட ஆகல தோ தின் பி நஹி ஹுவா பர்ஸ் ஐபோன்லாம் யானோ வத்த திருடிin போய்டான் பர்ஸ் ஆர் ஐபோன் ஜோ ஹே ஏஜென் ஜோ ஹே வோ சோரி கர்க்கே சலே கயே அவ்ளோ மனசு கஷ்டமா இருந்திருக்கும் பாத்துங்க கித்னா ஜோ தில் தோ துக்கா ஹோகா தேகோ கித்னா तकलीफ हुई होगी उसको ரொம்ப கஷ்டப்பட்டு வாங்கி இருக்கான் बड़ा कष्ट उठा के उसने वो खरीदा தொலைஞ்சி போயிடுச்சு गुम गया आईफोन வாங்குறது பெரிய விஷயம் இல்ல आईफोन खरीदना बड़ी बात नहीं है அது பத்திரமா வெச்சிக்கணும் उसे संभालना जरूरी है அது வந்து அவ்வளோ காஸ்ட்லியா இருக்கு क्योंकि वो जो चीज बड़ा ही महंगा है எதெல்லாம் வேல்யூபிளோ அதை வந்து நம்ம ப்ரொடெக்ட் பண்ணணும் जो कुछ भी जो है बहुत कीमती है उसे हमें संभालना है உங்களை நீங்க வேல்யூபிள் நினைச்சீங்கனா நீங்க ப்ரொடெக்ட் பண்ணணும் अपने आप को आप मूल्यवान समझते तो अपने आप को संभालना है सुरक्षा रखना करना है எவ்வளவு வேல்யூ தெரியுமா पता है आपको कितना आप जो है मूल्यवान हो உங்களோட வேல்யூ எட போடணும்னா எப்படி தெரியும் எட போட முடியும் अगर आपका मूल्य जो है अगर आपको तोलना है तुलना करना है कैसा करेंगे आप जीसस தான் உங்களோட வேல்யூ जीसस ही आपका मूल्य है உங்களை மீட்கிறதுக்காக தேவன் இயேசுவை கொடுத்தார் பாருங்க आपको छुड़ाने के लिए परमेश्वर ने यीशु मसीह को ही दे दिए உங்களை மீட்கிறதுக்காக இயேசுவை கொடுத்தார் आपको छुड़ाने के लिए परमेश्वर ने यीशु मसीह को ही दे दिए யோசித்து பாருங்க सोच के देखो பிதாவாகிய தேவன் கிட்ட இருக்குறதுலயே பெஸ்ட் ஆனது யாரானா இயேசுதான் पिता परमेश्वर जो है उनके पास मूल्य चीज क्या है वो है यीशु ही हेवनली मोस्ट प्रेशियस याराना जीसस दा स्वर्ग में ही कीमती चीज या मूल्य जो लोग पर्सन एक इंसान है तो वो यीशु मसीह ही है अवर ये उंगलकाग कुड़तार ना उनको ही आपके लिए दे दिए तो अवर दा उंगा वैल्यू तो ये इसका मतलब ये ही आप वो ही आपके लिए मूल्य है यीशु ओड वैल्यू इनवा अदा उंगा वैल्यू पाते यीशु का कितना मूल्य है
वही मूल्य आपका भी है பிதாவாகிய தேவன் இயேசுவை எவ்வளவு நேசிக்கிறாரோ அவ்வளவு உங்களை அண்ணிய நேசிக்கிறார் பிதா பரமேஸ்வர் இயேசு மசீஹ் कितना प्रेम के वैसा ही आपको और मुझे प्रेम करते यीशु मसीह हालेलुया हालेलुया और यीशु ரொம்ப நேசிச்சாரு क्योंकि वो यीशु मसीह से बहुत प्रेम करते हैं यीशु போலவே அவருக்கு இன்னும் நிறைய பிள்ளைங்க இருக்கணும்னு நினைச்சாரு और वैसा वो सोचते हैं कि यीशु के जैसा ही बहुत सारे बच्चे उनको जरूरत है உங்களை அண்ணியே வந்து உண்டாக்குனாரு आपको और मुझे रचना किए देखो उन्होंने ये सोचा कि यीशु के जैसा ही बहुत सारे बच्चे होना चाहिए यीशु எப்படி நேசிக்கிறாரோ அதே அப்படியே உங்களை எல்லாம் நேசிக்கணும்னு நினைச்சார் ஆ இயேசு மசீஹ் ने कैसा प्रेम किया है वैसा ही आपको भी प्रेम करने के लिए सोचे है वो விலை கொடுத்து வாங்கி இருக்கிறாரோ உங்களை उनका मोल चुकाने के लिए वहां से आपको छुड़ाने के लिए उन्होंने मूल्यवान चीज दे के छुड़ा है எப்படி விலை கொடுத்தா இயேசுவ கொடுத்திருக்காரு क्या मूल्यवान चीज है कैसा छुड़ाया उन्होंने यीशु को खुद को दे के सो உங்களோட வேல்யூ என்னன்னா ஜீசஸ் தான் உங்களோட வேல்யூ इसका मतलब ये है कि यीशु मसीह ही आपके लिए मूल्य है பிதாவாகிய தேவன் இயேசு எவ்வளவு நேசிக்கிறாரோ அவ்வளவு வேல்யூ உங்களையும் பண்றாரு இஸ்கா மத்தலப் யே ஹே கி பிதா இயேசு சே கித்னா பிரேம் கியா ஹே உத்னா ஹி மூல்ய ஆப்கோ பி பிரேம் ஆப்சே பி பிரேம் கர்தே யா ஆப் பி உத்னா ஹி மூல்யவான் ஹோ இயேசு எவ்வளவு வேல்யூ ஹோ அதான் உங்களோட வேல்யூ இயேசு கித்னா மூல்ய ஹே ஆப்கா பி உத்னா ஹி மூல்ய ஹே எல்லாரும் சொல்லுங்க இயேசு எவ்வளவு வேல்யூ ஹோ ஆப் சபி லோக் போலே இயேசு கித்னா மூல்ய ஹே அதான் என்னோட வேல்யூ உத்னா ஹி வஹி மேரா பி மூல்ய ஹே நம்புறீங்களா आपको आपको विश्वास है इस बात से हां बोल रहा हूं फेस पाता एकदम वेलंगना मारिए தெரியல आपका चेहरा देख के ऐसा लगता है कि आपको कुछ समझ में ही नहीं आया देखो ये एवलो பெரிய மேட்டர் னு நிறைய பேருக்கு தெரியல आपको पता नहीं है कि कितनी बड़ी बात है करके किसी को पता नहीं है दिखता है इबो इबी बोल रहा वेलंगदान பார்க்கலாம் ठीक है मैं ये तरीके से बोलता हूं और ऐसा देखता हूं कि आपको ये समझ में आता है कि नहीं टाटा रतन टाटा இருக்கார்ல अभी देखो रतन टाटा जो है और யாருன்னு ஆளு தெரியுமோ தெரியாத அட்லீஸ்ட் பேரா தெரியும்னு நினைக்கிறேன் हाँ आपको नहीं पता है कि वो आदमी कौन है क्या है ये तो नहीं पता होगा लेकिन नाम तो आपको पता ही होगा और पार्टी की कूपर रहे अभी वो जो है आपको एक पार्टी में बुला रहे हैं पार्टी ले यार कूपर ना मुकेश अंबानी अनिल अंबानी लंग कूपर रहे तो इस पार्टी में मुकेश अंबानी अनिल अंबानी सब जा रहे हैं सो अब सोल रहे अब ये ऐसा बोलते हैं நீங்களும் வரணும் கட்டாயமா तो आपको ये बोलते हैं कि आप भी जरूर आना எனக்கு இந்த முகேஷ் அம்பானி ना அனில் அம்பானி பில் கேட்ஸ் இவங்க எல்லாம் எவ்வளவு இம்பார்ட்டன்ட்டோ அதே அளவு தான் நீங்களும் எனக்கு இம்பார்ட்டன்ட் तो अभी ऐसा बोलते हैं जैसा முகேஷ் அம்பானி जैसा அனில் அம்பானி जैसा பில் கேட்ஸ் जो है वैसा ही मैं आपको भी महत्वपूर्ण देता हूं वही स्तर पे मैं आपको भी बुलाना चाहता हूं अब எப்படி இருக்கு யோசித்து பாத்து तो आप देखो कि कैसा लगेगा आपको முகேஷ் அம்பானி எல்லாம் வராங்க அனில் அம்பானி வராரு பில் கேட்ஸ் வராரு ओ मुकेश अंबानी अनिल अंबानी बिल गेट्स अरे ऐसा अगर मुझे भी ऐसा आप सोचते सोचना चाहिए நான் சொல்றேன் இயேசு வந்து முகேஷ் அம்பானி அனில் அம்பானி இவங்களெல்லாம் பெரியவர் பாத்துங்க लेकिन मैं ये आपसे ये कहना चाहता हूं यीशु मसीह जो है मुकेश अंबानी अनिल अंबानी बिल गेट्स जो है उससे भी बढ़कर उससे भी मूल्यवान है वो பிதாவாகிய தேவன் ரட்டன் டாட்டாவோட ரொம்ப பெரியவர் பாத்துங்க पिता परमेश्वर जो है रतन टाटा से भी बड़े है वो அவர் வந்து சொல்றாரு நான் இயேசு எவ்வளவு வேல்யூ பண்ணனோ அதே மாதிரி உங்களே வேல்யூ பண்றேன் अब वो आके बोलते जैसे मैं यीशु को मुख्य देता हूं कीमती समझता हूं वही मैं मुख्य मैं आपको भी देता हूं பக்கத்துல இருக்கங்களோ பாத்து சொல்லுங்க தலையில கை வச்சு சொல்லுங்க एक दूसरे को सर में हाथ रख के बोलो நீ ரொம்ப வேல்யூபிள் आप बहुत मुख्यवान हो मूल्यवान हो हालेलुया हालेलुया நீ ரொம்ப வேல்யூபிள் आप बहुत मूल्यवान हो हालेलुया हालेलुया ஏசு எவ்வளவு வேல்யூ அதா உங்க வேல்யூ यीशु मसीह का कितना मूल्य है वही मूल्य आपको भी है உங்களை நீங்க வந்து வேல்யூபிள் நினைச்சீங்கனா பாதுகாப்பீங்க ப்ரொடெக்ட் பண்ணிக்குவீங்க अगर अपने आप को मूल्यवान समझते हो तो अपने आप को जो है सुरक्षा कवच में डालोगी நான் சொல்றேன் இங்க இருக்க எல்லாரும் ரொம்ப வேல்யூபிள் பாத்து मैं बोलना चाहता हूं जितने भी लोग यहां बैठे हुए सब लोग मूल्यवान हो हालेलुया हालेलुया मैम பைபிள்ல நெஹேமியா புக்ல பாத்தீங்கன்னா பவித்ர சாஸ்திரமே நெஹேமியா கி கிதாப் மே தேகேங்க தோ ஜெருசலேமோட வால் வந்து டிஸ்ட்ராய் ஆயிட்டு இருக்கு அப்ப வஹா பே யெருசலேம் கா ஜோ திவார் ஹே வோ நாஷ் ஹோதே ஜா ரஹா ஹே இப்பங்க வாலே இல்லாததனால அபி வஹா பே வால் யா திவார் நா ஹோனே கி வஜஹ சே எதுமே அந்த ஜெருசலேமே ப்ரொடெக்ட் பண்றதுக்கு எதுமே கிடையாது தோ யெருசலேம் கோ ஜோ ஹே சுரக்ஷா கர்னே கே லியே குச் பீ நஹீ தேகோ அடிக்கடி திருடம் போயிட்டு நிறைய போயிட்டு அங்க போய் திருடிட்டு வராங்க பாத்துங்க பார் பார் ஜோ ஹே வஹா பே சோர் ஜோ சோர் லோக் ஜாதே ஹே சோரி கர்தே ஹே
लेते हैं अगर दीवारी ना हो ऐसा कोई शहर हो तो कितना बड़ा जो है इंसल्ट की बात है या शर्मिंदगी की बात है तो यहाँ पे नहमाय जो है वो कैसा भी दीवार बनाने की कोशिश कर रहे हैं वाल कटी अंदर जेरुसलेम प्रोटेक्ट करना यहाँ पे वो दीवार बनाकर जो यरूशलेम को जो है सुरक्षा में डालना है ऐसा सोचते हैं बाइबल तो पवित्र शास्त्र में जो है इसके बारे में बहुत कुछ बता रहे हैं नहमे वंदु रोम्बो தீவிரமா அந்த வால் கட்டுறதுல இருக்காரு तो नहमाय जो है बहुत गंभीरता से जो है वो दीवार बनाने में लग गए அப்பதான் அந்த சிட்டியை வந்து ப்ரொடெக்ட் பண்ண முடியும் क्यों तभी जो है वो शहर को संभाल सकते सुरक्षा में डाल सकते உங்க லைஃப்ல நீங்க ஒரு பவுண்டரிஸ் பில்ட் பண்ணனும் பாத்தீங்க आपके जीवन में भी आपको जो है एक बाउंड्री जो है एक सुरक्षा जो है कवच जो है आपको डालना बहुत जरूरी है उंगले सुती नहीं और बाउंड्री वेचिकनो आप जो है आपकी आपको घुमा के आपको गोल घुमा के जो है आपको एक सुरक्षा कवच में डालना है यार ऑन द बाउंड्री क्रॉस पना कूड़ा है वो जो सुरक्षा कवच है उसके अंदर पार करके कोई भी ना है सब देख लेना नहीं उंगले वैल्यूएबल नेनेचिंगना उंगले सुती और बाउंड्री वेचिकनो अगर अपने आप को आप ऐसा सोचते हैं कि आप मूल्यवान हो तो अपने आप को जो है पूरी चारों तरफ जो है एक जाल बिछा के सुरक्षा में डालने की कोशिश करो यार इकलाना एवलो वैल्यून தெரியாத உங்களுக்கு பவுண்டரியே கிடையாது जो कोई भी जो है मूल्यवान समझता नहीं अपने आप को तो अपने आप को जो है बाउंड्री या दीवार जो है अपने आप से सुरक्षा कवच नहीं डाल पाते यार इना सोनाला सही वांगे वो जो भी कुछ बोलेंगे दूसरे कोई भी बोलेंगे तो सब करेंगे ये लोग टेम्पटेशन में विड़वांगे कोई भी जो परिस्थिति होगी या जो कुछ करना नहीं है वो सब करने के लिए भी गिर जाएंगे तो ये सब जो है मैं कितना मूल्यवान हूँ या मूल्यवान नहीं समझ पाते इसीलिए इसमें गिर जाते हैं कितना आप मूल्यवान हो देखो वैल्यू देखो यीशु का कितना मूल्य है उतना ही मूल्य आपका भी है अगर आपको दूसरे से प्रेम करना है तो आपको ये पता करना है कि परमेश्वर आपसे कितना प्रेम करते हैं लस्ट प्रॉब्लम रूटे वैल्यू तो ये यौन का जो जो जड़ है वैल्यू தெரியாத ये यौन का जो जड़ है अपने आप को जो है मूल्यवान समझते नहीं इस वजह से गिरते हैं देखो हम दूसरे को मूल्य करना मूल्यवान करना उनका कीमती क्या है ऐसा हम समझ नहीं पाते देखो वैल्यू पन्ना तेरी आदत अभी एक महिला एक लड़की को ये लड़की कितनी मूल्यवान है ऐसा नहीं समझती है समझे बिना एपड़ी वार्ते यूज पन रानी ना तो वो लड़के वो लड़की के विरोध में कैसे कैसे शब्द लेते हैं और पुण्य पाता ना सुन रहा पतिया फिगर तो एक लड़की को देख के बोलते देखा फिगर जा रही है अब मैं आइटम में सोल रहा उसके बाद में आइटम बोलते हैं इधर मैं ले वैर ना सोल रहा है उसके बाद पता नहीं क्या क्या बोलते हैं और अल उंगली तेरन जी रिगा हो सकता है आपको पता होगा तो यानी तेरन जी रेंडो बातें सोना है मुझे जो दो शब्द है वो मैंने आपको बता दिए இவன் ஒரு பொண்ணை பார்த்துட்டு எப்படி நினைக்கிறானா இது ஐட்டம் இது ஒரு ஃபிகர் यहाँ पे ये लड़का जो है एक लड़की को देख के ऐसा सोचता है कि एक आइटम है एक फिगर है ऐसे ही वो लड़का इसके विरोध इसको लड़की को देख के सोचता है वैल्यू पन्ना तेरी ले क्योंकि इसको जो है लड़की का मूल्य समझ में आता नहीं उसको नहीं करना आता है कभी कभी ऐसा होता है कोई लड़कियों को जब कोई बोलता है तो उसको भी पसंद आता है मुझे देख के आइटम बोला देखो ऐसा सोचने वाले और खुश होते है इस बात को सुन के ऐसे लोग भी मुझे देख के क्या क्या लगती है क्या फिगर है ऐसा बोलने वाले भी बहुत सारे लोग हैं ऐसा वो सोचती है இதுல என்ன பிரச்சனைனா இஸ்மே சமஸ்யா கே ஹே சொன்னவனுக்கும் வேல்யூ தெரியல கேட்டவனுக்கும் வேல்யூ தெரியல இஸ்மே ப்ராப்ளம் பரிசானி யே ஹே ஜிஸ்னே போலா ஆர் ஜிஸ்னே சுனா தோனோ கோ ஜோ ஹே ஆப் க்யா மூல்யவான் ஹே கித்னா மூல்யே உன்கா யே நஹீ சமஜ் பாதே ஹே நம்ம ஆட்கல பாக்க வேண்டிய விதம் வந்து மாறணும் பாத்தீங்க அபி ஹம் ஜோ தூஸ்ரே கோ தேக்தே தேக்னே கா நஜரியா ஜோ ஹே வோ பதல்னா பஹுத் ஜரூரி ஹே தேகோ ஆ பாக்கறவன் எல்லாம் வந்து பாக்கறதெல்லாம் வந்து இந்த கல்யாணாவத பொண்ணுங்க பையனுங்க பாத்தீங்கனா பாக்கறதெல்லாம் இந்த பொண்ணு செட் अभी शादी शुदा जिसका नहीं होता है शादी नहीं होता है वैसे जो लड़के जो ऐसा ये लड़का ठीक है क्या वो लड़का लड़की ठीक है क्या यही देखने में लगा रहते हैं लोग सब भाई ने सुना और चर्चिक पोड़ाना तो मैंने एक लड़के को बोला एक कलीसे में जा चर्चिक पोलना वेरे चर्चिक पोरेना तो उसने बोला की मैं ये कलीसे नहीं जाता मैं वो कलीसे जाता हूँ देखो मैंने पूछा क्यूँ अंदर चर्च में यार में इलेना क्योंकि उन्होंने बोला की वो चर्च में कोई भी नहीं है
तो मैं समझ सकता हूँ कि आप समझ गए होंगे. चर्च के अधिकारा पोर दे तो मैंने बोला अरे चर्च कलीसिया के लिए क्या इस वजह से जाते हैं क्या कोई नहीं मार ये सोच सब है ना तो भूल जा कौन सी कलीसिया में खूबसूरत लड़कियां होती है वो सब चर्च में जाने वाले लड़के भी है बहुत सारे அதுக்கே சர்ச்சுக்கு போவாங்க இஸ் வஜே சே ஹி வோ கலிசியா ஜாதே தேக்கோ ஒருவேளை நீங்க அந்த பொண்ணு வரலனா பாவம் சர்ச்சுக்கு போனதே வேஸ்டா போயிட்ட மாதிரி तो एक दिन वो लड़की जो है वो कलिसिया में नहीं आती एक दिन तो ऐसा होता है कि वो लड़का जिस दिन वो चर्च गया वो व्यर्थ हो जाता उस दिन का जो बाइबल என்ன நம்ம சொல்லுது பவித்திர சாஸ்திர में क्या है வாலிப பிள்ளைகளை பாக்கும்போது சகோதரி போல பாருங்க अगर जवान लड़की को आप देखते हो तो अपनी बहन के जैसा देखो பெரியவங்களை பார்த்தா ஒரு தாய் போல பாருங்க उनसे बड़े लोग बड़े जो होते हैं उनको जब देखते तो मेरी माँ है ऐसा आपको देखना है சிலருக்கு ஒரு கேள்வி अभी यहाँ पे जो कुछ लोगों को यहाँ पे प्रश्न उठता है कल्याण आगा अमन ब्रदर मारे तो यहाँ पे शादी ना हुआ ऐसे अमन भाई जैसे लोग हैं उनको एक सवाल उठता है यहाँ पर मैथ्यू ब्रदर पेर एड़क मुड़े देना और कल्याण आए अब मैं मैथ्यू ब्रदर का नाम नहीं लूंगा क्योंकि उनका शादी हो गया है नितिन ब्रदर है अमन ब्रदर है नितिन भाई अमन भाई और वाले एग्जाम्पल सोल रहा है मैं उदाहरण के लिए बोल रहा हूँ योजना எல்லாரையும் நான் சிஸ்டர் மாதிரி பார்த்தா அப்புறம் நாங்க யார பாஸ்டர் கல்யாணம் பண்ணிக்கிறது அப்ப ஏ சப் ஐசா சோச்சேங்க கியா பாஸ்டர் மே சபி கோ பேன் ஜேதா சோச்சேங்க மே கிஸ் சே ஷாதி கருங்கா நீ மலே எல்லாரையும் சிஸ்டர் மாதிரியே பார்த்துட்டே இரு பஹலே ஜோ ஹே அப்னி சாரி ஜோ பேன் ஹே உன்கோ பேன் கே ஜேசா தேக்தே ரஹே எல்லாரையும் சிஸ்டர் மாதிரி பார்த்துட்டே இரு சபி கோ ஜோ ஹே பேன் கே ஜேசா ஹி தேக் அப்புறம் ஒரு நாள் ஏதா பாத்துக்கிட்டு செட் ஆற மாதிரினா அந்த பொண்ண வந்து டக்கன் பெர்செப்ஷன் மாத்திக்கலாம் तो एक दिन ऐसा होगा कि आपको लगता है कि ये लड़की मेरे लिए जम गई है ठीक है मेरे लिए तो उस दिन जो है जो हम जो बोलते हैं ना बहन बहन उसको बदल के जो है हम कुछ और भी बोल सकते हैं उसके बाद में और हम कुछ आगे बढ़ सकते हैं कल्याण परसेप्शन मातिकला आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ मेरा शादी होने वाला है लड़की से तो आप जो है तरीका जो चीज बोलते हो आप बदल सकते हैं वैसे भी वो अपने साथ पैदा हुई तो बहन तो नहीं है ना तंगचिया पाते और पुणे टक्कन कल्याण बन गई तब पे हर सभी को बहन जैसा समझ के अचानक जो है एक जन को शादी कर ले तो गलत नहीं है हाना ये तो मैं तब पे लेकिन क्या गलत है यल्ला तंगचियों पोंडाटी मरिया पाते नहीं रख दे लेकिन यहाँ पे क्या गलत है हर लड़की को अपनी पत्नी के जैसा मत देखना कर ये तब पे ये गलत है எல்லாரையும் தங்கச்சி மாதிரி பார்த்துட்டு டக்குன்னு ஒரு நாள் மாத்திக்கலாம் சபிக்கு एक दिन बहन सभी को हमेशा बहन के जैसा देख के अचानक एक को देख के आप वो जो बोलते हो या नजरिया है आप बदल सकते हो ना அப்படிதான் செஞ்சேன் मैंने भी ऐसे किया இல்ல நான் மெயினா நான் அப்படி செஞ்சேன் காசர் मैंने भी ऐसे मैंने भी ऐसे किया எல்லாரும் பாக்குறவங்க எல்லாரும் இது செட் ஆமா செட் ஆமா செட் ஆமான்னு ஏதோ கல்யாணம் பண்ணிக்கிற மாதிரியே பாக்குறது எல்லாரையுமே तो सभी को देखते ये ठीक है क्या वो ठीक है क्या ये लगा ये चलेगी क्या मेरे लिए ये सभी को देख के वो ऐसा ही सोचे देखो वो गलत है எல்லாரையும் சிஸ்டர் மாதிரி பாருங்க டைம் வரும்போது மாத்திக்கலாம் सभी को सिस्टर बहन के जैसा देखो समय आने पे बदल दो ये सिस्टर सोलह ब्रदर मारिया पारेंगे और बहनों के लिए भी ये बोल रहे हैं हम लोग के सभी को भाई जैसा ही देखना दीदी ने कल्याण फिक्स आगे मातिकला तो अचानक आपको ऐसा लगता है कि शादी होने वाला है ये तय हो गया है तो उसके बाद में हम बदल सकते हैं अभी परवाल वो ठीक है எல்லாரையும் அப்படியே பாக்குது இந்த பொண்ணு இந்த பொண்ணா இந்த பொண்ணு செட் ஆகுமா அந்த பொண்ணு செட் ஆகுமான்ட்டு சபிகோ தேக்கு ஹா ஏ ठीक है क्या वो लड़की सेट होगा क्या ये ठीक है क्या मेरे लिए ये लग जाएगी क्या ये सब देखना वो गलत है अब பாக்கும்போது எல்லாரையுமே என்ன பண்றது தப்பான எண்ணத்திலே பாக்குறது फिर ऐसा होगा कि जिस किसी को देखोगे तो गलत नजरिया से देखोगे देखो சொல்ற இங்க இருக்க எல்லாருக்கும் மே பத்தானா சாத்தா யா பே ஜித்னே லோக் ஹே உங்க எல்லாருக்கும் டைமுக்கு கல்யாணம் நடக்கும்
देखो हर एक लोग को जो है समय पे शादी होगा இங்க இருக்கிற எல்லாருக்கும் यहां पे जितने लोग यहां चर्च ले இருக்கிறவங்கலாம் சீக்கிரமா கல்யாணம் நடக்கும் मेरी கலிசே में जितने भी लोग जितने लोग शादी नहीं हुआ है उनका शादी जल्दी होगा देखो परेशान मत हो समय पे शादी होगा और जो है अपने काम पे आप बिजी रहो जो कुछ करना है आप वो करते रहो परमेश्वर जो है समय पे हर एक चीज आपके लिए करते रहेंगे आमेन அதனால நீங்க ரொம்ப ஆங்ஷியஸா தேட வேண்டிய அவசியம் இல்ல और आप जो है हमेशा जो है बड़ी गंभीरता से ढूंढते रहने की जरूरत नहीं है பார்க்கலாம் இதுவா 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 அப்படிን தேடணும் அவசியம் இல்ல देखते जा देखिए सब ये क्या ये क्या ये क्या ये क्या करके ऐसा मत ढूंढो बिसिया இருங்க டக்குன்னு வரோம் இதான் முடிஞ்சிச்சு கதை अब व्यस्त रहेंगे अचानक एक आएगी और खत्म खत्म मतलब शादी हो जाएगा நான் எந்த வீட்டுக்கும் பொண்ணு பார்க்கலாம் போல பாருங்களே देखो मैंने जो है किसी के घर में लड़की को देखने के लिए मैं नहीं गया बज्जी बोंडा टी काफी ज्यादा अगर मैं जाता तो हो सकता था थोड़ा सा कांदा भजी पोहा या पकोड़े वकोड़े खिलाता थे कोई खिलाते थे मैं खाता रहता था ऐसा हो सकता था कि मैं सबको देखता था जाके जाके देख के आता था और खा पी के मैं भी आता था टाइम इल्ल अच्छा हो गया मेरे पास समय नहीं है ना वाटन बिजी आंदे मैं जो बहुत व्यस्त था ओन्नु पाताच्चु मुंजिच्चु कदा लड़की देखा समझ कदा कहानी खत्म हो गया इबो 9 इयर्स आइटचे अभी 9 साल हो गए मैं सोल्रा नाला केलुंगे देखो ध्यान देकर सुनो आप जो है अपने काम पे जो है मनन लगा के करते रहो आप जो है परमेश्वर के कार्य में जो है मनन लगा के करते रहो टाइम की सही बार परमेश्वर जो है हर एक चीज समय पे करेंगे ஆனா இன்னொன்னு சொல்றேன் और एक बात मैं आपसे बताना चाहूंगा உங்களுக்கு ஒருவேளை 28 வயசு ஆயிடுச்சுன்னு வெச்சீங்களா अगर आपको लगता है कि आपका 28 साल हो गया है करके அதுக்கு மேல வந்து கல்யாணத்தை தள்ளி போட்டே இருக்காதீங்க फिर उसके बाद जो है शादी को जो है आप दूर मतलब बाद में करेंगे ऐसा मत करना टालते मत रहना வர பொண்ணெல்லாம் இந்த பொண்ணு வேண்டாம் இந்த பொண்ணு கருப்பா இருக்குது இந்த பொண்ணு குள்ளமா இருக்கு இந்த பொண்ணு வயரமா இருக்குது तो आने वाले लड़की जब आने वाले लड़के हाँ ये लड़की काली है ये लड़की टिंगनी है ये लड़की लंबो है ये लड़की वैसी है लड़की वैसी ऐसा मत बोलना और लड़कियों को मैं बताना चाहूंगा जो भी लड़के आते हैं कुछ ना कुछ कमी घटी करके बोलते ही मत रहो अभी सुनवीन जितने भी लोग ऐसा बोले है क्या हुआ उनका हाल कच्ची लोग कल्याण आखिर में टकला जो होता है जिसका सर चमकदार होता है उससे जाके शादी कर लेते हैं नाला नाला पाई नाला उठरुवांगा अच्छे अच्छे लड़कों को छोड़ देते हैं अरे यहाँ फिर यहाँ पे ऐसा होता है कि ये जाता है जो उम्र हो जाता है वैसे उम्र होने वाले लोगों से जाके शादी कर लेते फाइनली தெரிஞ்சவங்க ஒருத்தங்க मेरे जो मुझे पता है एक जन ऐसे मेरे रिश्ते में है वो जो लड़की है वो बहुत खूबसूरत है रिया माप ले पाता बहुत सारे जो लड़का उनके लिए देखे थे हमने वैंडा वैंडा सुना सभी लोग सभी को देखते थे और बोलते थे कि नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए माप लेके कले अभी सारे जो जो लड़के को जो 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 लड़के देखने आए थे उनका सबका शादी हो गया अभी ये महिला का जो उम्र है 40 साल होने आएगा करीब करीब कल्याण अभी ये लड़के ऐसा बोले ले कोई भी चलेगा कोई लड़का मिलेगा तो मैं कर लूंगी शादी अभी ऐसा होगी कोई भी जो था वो भी अभी नहीं मिल रहा है तो देखो ऐसा है कि तुरंत जो मिलता है करके चले जाओ यही सही समय है ऐसा लगता है तो करके अब जाते रहो अगर आपको लगता है ठीक है तो आप ऐसा बोलना परमेश्वर ठीक है ये हो जाए तो फिर आप परमेश्वर ही सब सब खत्म कर देंगे टाइमिंग मुख्य कभी कभी समय जो होता है बहुत महत्वपूर्ण होता है देखो சோ அதனால இங்க இருக்கிற எல்லாருக்கும் சொல்றேன் மெயினா பிரதர்ஸ்க்கு சொல்றேன்
तो यहाँ पे जितने भी लोग है खास करके भाइयों से मैं कहना चाहता हूँ अगर हम अपने आप को मूल्यवान समझते मूल्य समझते तभी हम दूसरे को भी मूल्य समझेंगे सारे जो नवयुग लड़के है जो शादी नहीं हुआ है वो जो लड़के हर एक लोगों को देखना करना ये सब नहीं चलेगा सिस्टर मारिये पारंग बहनों के जैसा ही देखो कोई गलत नहीं है ब्रदर मारिये पारंग उन्हें तप भाइयों के जैसा ही देखो ये भी गलत नहीं है ऐसा ही देखना है यही पवित्र शास्त्र भी कहता है अगर आप अपने आप को मूल्यवान समझोगे तभी दूसरे को भी आप मूल्यवान समझोगे देखो ये अगर आप मूल्यवान समझोगे अपने आप को तो अपने आप पे नियंत्रण आप करोगे देखो आपके जीवन में भी एक लड़की आएगी ऐसा आपको विश्वास करना है आने जाने वाले लड़की को पिकअप करने का ऐसा लेके ड्रॉप करने का ऐसा मत करना वो लड़के अपने उनकी आंखों में दिखेगी वहां दिखने से लेके वहां जाने तक समाप्त होने तक उसका आंखें वहां पे जाते रहेगा ऐसे देख देख के जो है अपने आप को जो है दुख मत पहुंचाना आप जो है अपने काम में व्यस्त रहिए परमेश्वर जो है हर एक उनके समय पे एक नई अच्छी वाली लड़की जो है आपके जीवन में लाएगी कभी कितने दिन जो है आप बस देखते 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 ही रहोगे यही बहुत सारे परेशानी की बातें हैं देखो परमेश्वर आपको बहुत मूल्यवान समझते हैं देखो आपको जो है हर एक चीज हर अच्छे समय पर ही होगा उंगला प्रोटेक्ट पन्नींगे अपने आप को आप सुरक्षा में रखो आपको ये भी देखना है कि कौन से समय में हाँ बोलना है और कौन से समय में ना बोलना है देखना है ये सब இந்த மாதிரி காரியெல்லாம் தப்பு செஞ்சிட்ட பிறகு ரொம்ப கில்ட் வரும் பாத்துங்க ये सब चीजें जो है गलत करने के बाद में अपने आप को ही दोषी जो है ठहराने की संभावना है देखो ये सब गलत करने का दो कारण हो सकता है होता है सेक्सुअल सिन के पिनाडी और मुख्यमान और कारण है ना लोनलीनेस ये यौन पाप जो है ये सब करने का कारण क्या है अकेलापन தனிமையா ஃபீல் பண்றது अपने आप को जो है अकेलापन महसूस करना சில டைம்ல நீங்க தனியா இருக்க மாட்டீங்க நிறைய இருப்பாங்க ஆனாலும் உங்களுக்கு தனியா ஃபீல் பண்ணுவீங்க நிறைய பேர் இருந்தாலும் தனிமையா ஃபீல் பண்ணுவீங்க कभी कभी ऐसा होगा बहुत सारे लोग होंगे फिर भी आपको कहीं ना कहीं अकेलापन महसूस होगा देखो அடுத்து வந்து இந்த மாதிரி வந்து நம்மளோட வேல்யூ தெரியாதது और दूसरा जो है अपने आप को कितना हम मूल्यवान है हम कितने कीमती है करके नहीं समझ पाते हैं वैल्यू तेरिंजिचना अगर आपको समझ में आएगा कि आप कितने मूल्यवान हो तो एंजॉय पन आरंभिचिंगना फिर आप जो है परमेश्वर को आप आनंद उठाने लगोगे तो फिर ये जो है आप लाद कर जा सकते हो आप उसको ओवरकम कर सकते हो पापों को सबको मैं बताना चाहता हूँ உலகத்துல வந்து ஆண்டவர் வந்து இந்த செக்ஸ் இப்படிப்பட்ட கால என்ஜாய் பண்றது தான் கொடுத்திருக்காரு मैं बताना चाहता हूँ कि ये सेक्स जो है परमेश्वर ने आनंद उठाने के लिए ही बनाए है लेकिन ये सब जो है शादी शुदा जीवन में ही आपको आनंद उठाना है कल्याण क्या शादी से पहले नहीं कल्याण आयट पे சொந்த மனைவியை விட்டுட்டு வேற யாரு கூடயோ சொந்த கணவன் விட்டு வேற யாரு கூடயோ பண்றது கிடையாது और शादी के बाद खुद की बीवी को छोड़कर या शादी करने के बाद खुद के पति को छोड़कर नहीं ऐसा करना नहीं திருமணத்துக்குள்ள ஆண்டவர் உங்களுக்கு கொடுக்கிற பார்ட்னரோட என்ஜாய் பண்றது ஆண்டவர் வச்சிருக்காரு शादीशुदा जीवन में परमेश्वर ने आपको जो पार्टनर दिया है जोड़ी दिया है उनके साथ ही करना सही है वेट பண்ணனும் वेट करना है आपको சிலருக்கு சிச்சுவேஷன் डिफरेंट डिफरेंट ஆ இருக்கும் कुछ लोगों को परिस्थिति अलग अलग होगा ஆண்டவர் உங்களுக்கு கிருபையை தந்து
ஆண்டவர் வந்து உங்களை செல்ஃப் கண்ட்ரோல் தந்து உங்களை பலப்படுத்துவார் பரமேஸ்வர் आपको कृपा देगा और खुद का नियंत्रण करेंगे और परमेश्वर अनुग्रह से आपको सब करेंगे நீங்க சும்மாவே உட்கார்ந்துட்டே இருந்தீங்கன்னு வெச்சீங்களே अगर आप चुपके ऐसे बैठे रहेंगे तो देखो நீங்க வந்து ஏதாவது ஒரு காரியத்துல நல்ல காரியத்துல பிஸியா இல்லன்னு வெச்சீங்களே अगर आप सही और अच्छे कामों में व्यस्त ना होंगे तो உங்களுக்கு தேவலாத எண்ணங்கள் தோணிட்டே இருக்கும் तो आपको जो ना होने जो नहीं सोचना चाहिए ऐसे सारे चीजों में आपका मन भटकता रहेगा गलत चीजों में வீட்ல வாலிப பசங்க தனியா இருந்தானே தவறான காரியத்தை பார்த்துட்டே இருப்பாங்க अगर घर में जो है नवयुग जो बच्चे जब घर में रहते अकेले रहते हैं तो ऐसी गलत गलत चीजें करने की संभावना होती है அப்படி தவறான காரியம் பாக்கும்போது अब जब गलत चीजें अश्लील चीजें देखते हैं तब உங்க மைண்ட் வந்து ரொம்ப கரப்ட் ஆயிடும் பாத்துங்க तो हमारा मन जो है वो खराब हो जाता है देखो உங்க மைண்ட் வந்து ரொம்ப மோசமான ஒரு காரியத்தால புரோகிராம் பண்ணிட்டே இருக்கீங்க तो आपका जो मन है बहुत सारी गलत गलत या खराब चीजों में उसे बनाते रहते हो देखो हमारी पाक करनाला அந்த நேர சந்தோஷமா இருக்கற மாதிரி அப்புறம் உங்களுக்கு গিলட்டியா இருக்கும் अब ऐसा करते हो या देखते हो तो थोड़ा देर के लिए आपको अच्छा लगेगा लेकिन उसके बाद अपने आप को ही दोषी ठहराते रहते हो आप சோ நான் உங்களுக்கு ஒரு காரியம் சொல்றேன் ये आज मैं आपसे एक कार्य बताना चाहता हूं நீங்க நிறைய தனியா இருப்பீங்கன்னு சொன்னா अगर आप ज्यादा से ज्यादा आप अकेले रहते हो तो ஆண்டவரை என்ஜாய் பண்ண கத்துங்க तो आप परमेश्वर को आनंद उठाना सीखो அடுத்து ஒரு காரியம் சொல்றேன் और दूसरी ये बात है நீங்க வந்து ரொம்ப வேல்யூபிள் आप जो है बहुत मूल्यवान हो आप जो है अमूल्य हो फ्रीडम वांगी कुडुत्तिरुक्कार परमेश्वर ने जो है आपको स्वतंत्रता जो है आपको दिलाए है फ्रीडम तिरुम्बि पोय मिसयूज पण्रदुक्कु और उस स्वतंत्रता को जो है आप व्यर्थ रीति से या खराब चीजों में व्यर्थ बिजी मत हो जाओ நீங்க இருக்கிற எல்லாரும் வேல்யூபிள் நம்பணும் आपको ये विश्वास करना है कि आप कितने मूल्यवान है करके आपको सोचना है मसीह जो लोग होते हैं ये सब विश्वास करना थोड़ा सा कठिन होता है क्योंकि मसीही लोग ही जो है हमेशा अपने आप को ये समझते कि मैं कीड़ा हूँ मैं मकोड़ा हूँ मैं धूल हूँ मैं मिट्टी हूँ मैं कुछ नहीं हूँ ऐसा करके मसीही लोग ही समझते हैं अभी भी जो है जितने लोग यहाँ बैठे हैं कि कोई भी यहाँ पे ऐसा प्रार्थना करता है क्या हो सकता होंगे यहाँ पे कोई ना कोई तो होंगे क्योंकि ऐसा करना किस किस को अच्छा लगता है मैं ऐसा बोलते हाँ परमेश्वर मैं कुछ भी नहीं हूँ बल्कि मैं सिर्फ कचरा हूँ मैं एक धूल हूँ परमेश्वर Even the dust is the best. I am worse than a dust. एक जो धूल भी अच्छा है और मैं कचरा से भी बदतर हूँ मैं मिट्टी से भी बदतर हूँ देखो कचरा से कचरा बदतर से बदतर कचरा हूँ मैं ऐसा वो सोचते हैं ऐसा आप अपने आप को मूल्य समझोगे तो आप कैसे अपने आप को इज्जत दोगे तो इसका मतलब ये है कि अगर हम कचरा बोलेंगे तो हम अपने आप को कचरे के जैसा ही लेकर जाएंगे कोई लोग ये समझते हैं कि मैं गधा हूँ जो यीशु को लेकर चलता हूँ क्या आपने देखा ऐसे कुछ ऐसे लोगों को हमारे गले से मैं ऐसा नहीं बोलते लेकिन बहुत सारे लोग बोलते हैं मैं गधा हूँ जो यीशु को लेकर चलता हूँ डोंकी मेले यीशु अरे एक गधे के ऊपर यीशु ने बैठ गए तब से क्रिश्चियन डोंकी आईटांग तो इसीलिए बहुत सारे मसीह लोग गधे हो गए यीशु सुमंद सेलर और कळदे सभी लोग ये बोलने लगे मैं यीशु को लेकर चलने वाला एक गधा हूँ நீங்க இயேசு சுமந்து செல்ற கழுதை கிடையாது பிதா சுமந்து செல்ற ஒரு குழந்தை பாத்துங்க நீங்க आप जो है गधा नहीं हो जो यीशु को लेकर चलते हो लेकिन आप ये हो अब वो हो जो परमेश्वर आपको उठा के चलते हैं वो बच्चे हो आप ஆண்டவர் தான் நம்மள சுமக்கறாரு परमेश्वर ही हमें उठाते हैं எல்லாரும் சொல்லுங்க ஆண்டவர் தான் என்ன சுமக்கறாரு सभी लोग बोलो परमेश्वर ही हमें उठाते हैं हालेलुया हालेलुया ஆண்டவர் தான் நம்மள கேரி பண்ணிட்டு இருக்காரு परमेश्वरी हमें उठाकर चलते हैं நம்ம வந்து கழுதை இல்ல நம்ம வந்து அவரோட பிள்ளைங்க हम गधे नहीं है बल्कि हम उनके बच्चे हैं we are sons and daughters of god हम बेटा और बेटी है परमेश्वर के நீங்க ஆண்டவரோட பிள்ளைங்க आप परमेश्वर के बच्चे हो எல்லாம் சொல்லுங்க ஆண்டவரோட பிள்ளை सभी लोग बोले मैं परमेश्वर के बच्चे है உங்க பிள்ளைங்களை பார்த்தே நீங்க இவ்வளவு சந்தோஷப்படுவீங்கனா अगर आप अपने आपके बच्चे को ही देख के आप कितने खुश हो जाते हो உங்களை பார்த்து ஆண்டவர் எவ்வளவு சந்தோஷப்படுவார் तो देखो कि परमेश्वर आपको देख के कितना खुश होते होंगे நீங்க வந்து ஆண்டவரோட பிள்ளை பாத்துங்க देखो परमेश्वर की चहते हो आप Amen.
ஆண்டவர் உங்களை அவ்வளவு வேல்யூ பண்றாரு क्योंकि परमेश्वर जो है आपको इतना मूल्य आप कितना कीमती हो करके परमेश्वर ये समझते हैं आपको लेकर அவ்வளவு பிரஷியஸ் அவருக்கு आप कितना மூல்யவான் हो परमेश्वर की नजर में இது தெரியாததனால தான் ये सब नहीं मालूम होने की वजह से தன்ன வேல்யூ பண்ணாதவ மத்தவங்கள வேல்யூ பண்ண மாட்டான் मैंने आपको बताया देखो अपने आप को जो மூல்யவான் समझता नहीं इसी वजह से दूसरे को भी वो மூல்யவான் समझता नहीं है ஈஸியா ஒருத்தனை கொலை பண்ணிடுறாங்க आराम से जाते हैं किसी का खून कर देते हैं लाइफ எவ்வளவு பிரஷியஸ் னு தெரிஞ்சிச்சுனா अगर जीवन एक जीवन जो है कितना मूल्य है अगर वो समझ जाए तो हम भाई कॉल बनवाना तो वो जाकर किसी का खून कर सकता है क्या मूड नाल वैस பொண்ணுங்களை எல்லாம் ரேப் பண்ணி தூக்கி போட்டு போயிரானுங்க 3-4 साल की बच्चियों का जो है बलात्कार करके फेंक देते देखो அது எவ்வளவு பிரஷியஸ் னு தெரிஞ்சு அப்படி செய்யலாமா तो ये कितना मूल्यवान बच्चे है अगर ऐसा वो सोचेंगे तो ये सब कर सकते हैं क्या करेंगे क्या உங்களுக்கு प्रॉब्लम फर्स्ट ऑफ ऑल இவன் வேல்யூ தெரியல இவன் வேல்யூ தெரிஞ்சினா மத்ததோட வேல்யூ தெரியும் इसकी समस्या ये है अपने आप को ही वो कीमती या मूल्यवान समझता नहीं इस वजह से वो दूसरे को भी मूल्यवान समझता ही नहीं है இன்னைக்கு இந்த உலகத்துல நிறைய ஜனங்க अनाதைகளா அவங்களோட வேல்யூ தெரியாம வாழ்ந்துட்டு இருக்காங்க यहां पे इस देश में जो है कितने सारे लोग जो है अनाज जैसा जी रहे और अपने आप को जो है मूल्यवान समझते नहीं ऐसे रह रहे हैं लेकिन यहाँ पे जितने भी लोग हैं आपको पता है कि आप कितने मूल्यवान हो नथिंग कड़ियादे आप जो है आप कुछ नहीं हो ऐसे नहीं हो निंगे नोबडी कड़ियादे आप नहीं हो कुछ भी ऐसा नहीं है निंगे वेस्ट कड़ियादे आप व्यर्थ हो वेस्ट हो ऐसा नहीं है निंगे रोम्बो वैल्यूएबल आप बहुत मूल्यवान हो நீங்க வீட்ல போயிட்டு இதே திங்க் பண்ணுங்க आप घर में जाके यही मनन करते रहो जीसस எவ்வளவு வேல்யூ அவ்வளவு வேல்யூபிள் நானு యేసు कितना मूल्य है उतना ही मूल्यवान मैं भी हूं करके நம்ம அது தெரிஞ்சிச்சுனா நம்ம மத்தவங்கள வேல்யூ பண்ணுவோம் ये बात हमको पता चल गए तो हम दूसरे को भी मूल्यवान समझेंगे நம்ம எல்லாரும் ஜெபிக்கும்படி எழுந்து நிற்போமா हम सभी लोग प्रार्थना करने के लिए खड़े हो जाएंगे क्या